आपके लिए एक नई वीडियो लेके आए दोस्तों। ये देखो सोनी का T2 अल्ट्रा मॉडल नंबर। मैं पहले आपको प्रॉब्लम बताता हूँ कि जो साउंड में से आवाज़ नहीं आ रही, तो इसका मैं आपको सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। ये देखो मैंने तो आवाज़ फुल किया लेकिन आवाज़ नहीं आ रहा है, ये देखो। ठीक है, तो इसका मैं आपको सॉल्यूशन बताने वाला हूँ दोस्तों। मैंने इसका 2-3 रिंगर चेंज करके देखा, टोटल सप्लाई चेक किया, सप्लाई भी सही है, टोटल सही है। तो इसका प्रॉब्लम मैं बताता हूँ किस पे जाता है। इसका प्रॉब्लम मैं सॉल्यूशन आपके सामने दिखाता हूँ। यहाँ देखो हेडफोन सॉकेट भी शॉर्ट नहीं दिखा रहा है। तो मैं आपको खाली एक ट्रैक ज्वाइन करने से ये प्रॉब्लम सॉल्व होता है दोस्तों, कि साउंड नो साउंड वर्किंग। ठीक है दोस्तों, तो देखो मैंने तो आवाज़ सेक्शन तो टोटल फुल है। ठीक है, यही प्रॉब्लम के लिए दोस्तों मैंने ये देखो यहाँ से टोटल स्ट्रिप भी चेंज की, लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। यहाँ देखो यहाँ से टिप्स मैंने आईसी यहाँ से टोटल ये कनेक्ट चेक किया। यहाँ देखो ये दो जो आपको कॉइल दिख रहे हैं, यहाँ उनका कनेक्टर में लाइन आती है, तो ये सही है। तो आवाज़ ना आने का कारण मैं इस हेडफोन सेक्शन में है, मैंने पहले ये जंपर लगा के देखा है कि प्रॉब्लम सक्सेस होता है कि नहीं दोस्तों। तो आपको दिखाता हूँ कहाँ से कहाँ जंपर लगाने का है आपको। तो ये वाला जंपर दोस्तों इस साइड से यहाँ जंपर देने का है, इस वाले रजिस्टर से यहाँ जंपर देने का। मैं आपके सामने वो भी देता हूँ। तो आपको इस रजिस्टर से ये दिखाता हूँ कहाँ जंपर देने का। तो मैं थोड़ी लंबी वाली जंपर लगाऊंगा ताकि आपको समझ में आए। ठीक है दोस्तों, तो मैंने जंपर लगाया है, तो कहाँ से कहाँ लगाया है आपको दिखाता हूँ दोस्तों। ये वाला यहाँ से यहाँ दे दिए। इसी तरह से आपको ये वाला प्रॉब्लम आ जाएगा, तो ये वाला ट्रैक ज्वाइन करो। यहाँ देखो इस रजिस्टर को इस साइड से इस रजिस्टर को यहाँ देने का दोस्तों। क्योंकि जब भी आपके पास नो साउंड वाला जो प्रॉब्लम आएगा T2 में, तो ये वाला प्रॉब्लम जंपर लगा के प्रो वाला प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। तो मैं आपको अभी पैक करके दिखाता हूँ कि ये वाला प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं। 100% ये वाला प्रॉब्लम सॉल्व हुआ होगा दोस्तों। ठीक है, पैक करके आपको चेक करके दिखाता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो ये देखो मैंने पैक किया है। तो अभी मैं साउंड चेक करने के लिए गाना लगा था। इस तरह से आपको ये जंपर लगा के प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों। आपको नो साउंड आने के बाद आपको ऊपर हेडफोन सॉकेट का सिंबल भी नहीं दिखाएगा, लेकिन साउंड नहीं आएगा वो प्रॉब्लम आने से। ठीक है।